close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. आज वो दिन है बोनफायर और आज अभी से बोनफायर की तैयारी शुरू कर। अभी मैंने जाना जैस्मीन अपनी We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. घड़ी ठीक करवाने दी हुई थी, वो घड़ी अभी तक ठीक नहीं हुई। शाम 6-7 बजे मिलेगी। अब मैं यहाँ से बाहर निकल रहा हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ कुछ खाने, तो भूख बहुत लगी है। सुबह का नाश्ता भी मुझे नहीं किया हुआ, अभी कुछ खाने के लिए मिल रहा हूँ। तो बिरयानी लिया मैंने आज खाने के लिए। खाना खाने के बाद रेडी होना है और फिर रेडी होने के बाद फ़ौरन बोनफायर पे निकलना है। तो अभी मैं रेडी होने जा रहा हूँ और फिर बोनफायर। मैं रेडी हो गया और अब हम निकल रहे हैं, कहते हैं तो बोनफायर जो है उसके लिए निकल रहे हैं। तनिष भाई खड़ा है, तो मिलते हैं बोनफायर में।
सारा कुछ बना बनू के थका के बैठ गए हैं। अब वक्त कुछ खाने का, और उसी के लिए अब ढूंढ रहे हैं क्या खाते हैं। वहाँ से वापस आ गए हैं और अभी खाना खाने जा रहा हूँ। तो खाना खाने जब जाऊँगा तब भी सारी बात करूँगा। इस वक्त बहुत थक गए हैं, तो जब खाना खाने बैठूँगा तब भी मैं आपसे बात करता हूँ। खाना ऑर्डर कर लिया। बॉनफायर में बहुत मज़ा आया। अरेबियन नाइट थीम थी, तो थीम के हिसाब से तो कपड़े पहन के नहीं गए थे, लेकिन जो भी था मज़ा आया था वहाँ पे। और राइड्स थी, कैमल राइड्स थी और हॉरर हाउस था। पर पैसे 1000 रुपये थे, जिसमें खाना भी करना था और ये भी करना था। तो हमने वहाँ पे इंजॉय किया ज़्यादा। उसके पैसे से हमने चीज़ें करी यहाँ की, और मेरे पैसे से खाना खाएंगे। खाना खा लिया और अब निकलने ही कर रहे हैं। अब निकलना है घर। तो ये आज का ब्लॉग था। उम्मीद आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।